अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इजी कुकिंग विद अंबर। तो आज मैं आपके साथ ऐसी होम रेमेडी शेयर करूंगी जो खांसी में बहुत इफेक्टिव है और ठंड लगने से महफूज रखती है। सर्दी के मौसम में बच्चों बड़ों दोनों के लिए इफेक्टिव है। स्टार्ट करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ। ये रेमेडी बनाने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है और इसे कैसे रेडी करेंगे। तो ये रॉ मैंने अदरक लिया, कच्चा अदरक, और कच्ची ये हल्दी ली है मैंने। शक्ल में ये अदरक के जैसी है, लेकिन ये देखें अंदर से ये बिल्कुल पीले कलर की है। इसके अलावा 2 मैंने लेमन का जूस ऐड करेंगे। और ये मलठी मैंने 5 शॉप से मंगवाई है, पिसी हुई 20 रुपये की मिली मुझे। ये मलठी ऐड करेंगे, ये भी ज़बरदस्त है गले के लिए। और काली मिर्च लेंगे, और ये गुड़ को मैंने पीस लिया, 1 प्याली गुड़ ली है। और देसी घी लेंगे, 1 टेबल स्पून एक पैन में देसी घी ऐड करेंगे। फ्लेम को मैंने स्लो ही रखा है थ्रू आउट द रेसिपी। इसमें ग्रेट किया हुआ अदरक और ग्रेट की हुई हल्दी ऐड कर देंगे। कोशिश करें कि अदरक जो है वो बगैर रेशों के हो। इसे 1 मिनट के लिए हमें फ्राई करना है, बिल्कुल स्लो फ्लेम पे, ये जले नहीं, ताकि और इसका कच्चापन भी ख़त्म हो जाए। तो इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे स्लो फ्लेम पे। ये अदरक और हल्दी अब फ्राई हो चुकी है, तो इसमें गुड़ ऐड कर देंगे जो मैंने क्रश करके रखा था। 2 से 3 टेबल स्पून पानी के ऐड करेंगे ताकि ये गुड़ जले नहीं। और चम्मच हमें मुसलसल चलाते रहना है जब तक कि गुड़ मेल्ट हो रहा है। तो ये गुड़ जो है देखें लिक्विड फॉर्म में आने लगा है, और मुसलसल चम्मच हमें चलाते रहना है। स्लो फ्लेम को हमने बिल्कुल स्लो रखना है। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब इसमें लेमन जूस ऐड कर देंगे ताकि ये क्रिस्टलाइज ना हो, या जमे नहीं गुड़। मलठी ऐड कर देंगे, 20 रुपये की मलठी मैंने ली थी। 1 टीस्पून काली मिर्च का ऐड करेंगे और तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और तमाम चीज़ों को मिक्स करने के बाद इसे हमें रूम टेम्परेचर पे आने देना है। ये अच्छे से मिक्स हो चुकी हैं, फ्लेम हमने ऑफ कर दिया है, और ये रूम टेम्परेचर पे ये जो आ चुकी है हमारी होम रेमेडी। ये बच्चों और बड़ों दोनों के लिए मौसर है। 1/2 टीस्पून बच्चों को दें डेली, सुबह दोपहर शाम, और बड़ों के लिए भी 1 टीस्पून दे दें। और अगर मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो इसको लाइक करें, फ्रेंड्स एंड फैमिली से शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन फ्री में आप तक पहुँचे। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।